अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय कुकिंग चैनल कुक विद शीरीन कासी। आज हम बना रहे हैं पोटैटो सैंडविच। तो चलिए इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इधर बॉईल किए हुए आलू लिए हैं, मैंने इसको अच्छे से मैश कर लिया है। अभी हम इसमें डालेंगे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच चाट मसाला और बारीक कटा हुआ धनिया पत्ते और आधा चम्मच नमक। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। 4 पीस लिए हैं। अभी हम एक ब्रेड पे ग्रीन चिली सॉस लगाएंगे। देखिए इस तरह से लगा दें। अभी हम दूसरे ब्रेड के पीस पे टमाटो केचप लगाएंगे। अभी हम ये ब्रेड के पीस पे आलू का मिक्सचर रख लेंगे जो हमने पहले बनाया था। अभी हम इसमें राउंड साइज के काटे हुए ऑनियन रख लेंगे। और राउंड शेप में कटे हुए टमाटर। अभी हम इस पे थोड़ा सा चीज़ कद्दूकस करके डाल देंगे। अब हम दूसरे ब्रेड के पीस को ऐसे ऊपर से रख देंगे और तवे पे सेक लेंगे बटर डाल के। देखिए मैंने इधर बटर डाल के इसको अच्छे से गरम कर लिया है। अभी हम सैंडविच को अच्छे से सेक लेंगे। अभी हम ऊपर से भी थोड़ा बटर लगाएंगे। अभी हम पटाकर अच्छे से सेक लेंगे। देखिए इस तरह से। चलिए अब हम इसको निकाल लेंगे। अभी हम दूसरा सैंडविच भी इसी तरह सेक लेंगे। देखिए मैंने ब्रेड को सैंडविच को अच्छे से सेक लिया है। अभी हम इसको कट कर लेंगे। देखिए मैंने कट कर लिया है। माशाल्लाह बहुत अच्छे बने थे सैंडविच। आपकी मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताएं और आप ये स्नैक्स टाइम पे ज़रूर ट्राई करें। और मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।